Bradford today, where we've got a meeting with Naz Shah, who is obviously competing as an MP in Bradford West. We are going to go in shortly, and I just thought, usually I go on political pages, but I am doing the streaming from my own page today, and I hope to be able to share it across many other pages. So as a Muslim woman, what we're going to be able to see is the people that are supporting her, but also in the main, we want to see what is it that she can offer as an MP to Bradford. So let's. What we're going to do, we are going to try and introduce you to some people, so I'm going to go in there and to actually do the live streaming. So let's try and swap around and introduce some of the people who are here. So as you can see, there are many people here, there are many guests. We've got people from across Bradford who have come to support. We've got people from the media. I've got our own friends from the media here as well. You can see them. So great to see our media buddies here. We've also got many people from the business community and community networks who are here also. So I think the meeting will start very shortly, and what we'll try and do, we'll try and catch, as you can see, Naz is getting ready for her meeting. We've got some of our ladies here as well, who are strong Labour supporters. Some of the actual strength behind the party, I would say. Women within Labour have got a very strong role to play, and it's wonderful to see sisters supporting Naz today. So I'm just going to carry on just going around and just covering it, and then let's see how the meeting goes. I think there's actually lunch on, a bit of a brunch, where there will be an Asian menu. No, he was coming that one. Yeah. We know Khanna and Govinda. That's what we do. Thank you.
की बड़ी खुशी हुई है कि आपने मुझे यह मौका दिया है। मैं तो इस मुल्क में विजिटर हूँ, लेकिन मेरा कुंबा कबीला अवाब सारे जो हैं वो तकरीबन ब्रेडफोर्ड में और बड़ी तादाद में लोग मौजूद हैं, लेबर के सपोर्टर हैं। मोहतरमा मैडम नाज़शाह साहिबा का नाम तो मैंने पहले भी सुना हुआ था, इलेक्टेड है पहले भी, और बासलाहियत हैं। इमरान खान साहब से मेरी मुलाकात हुई है, वो भी बड़े बासलाहियत हैं। मैं तो यही कह सकता हूँ कि मेरी अखलाकी हमायत भी इनके साथ है, आप लोग भी इनकी मदद करें। आपके बच्चों का फ्यूचर, आप इस मुल्क में रहते हैं और इस पर आप नज़र रखें, और अपने लोग पार्लियामेंट में पहुंचने चाहिए जो पाकिस्तान की भी नुमाइंदगी करें, आपकी भी नुमाइंदगी करें, रियासत जम्मू कश्मीर के हवाले से भी गुफ्तगू करें। मैं इन्हीं शराब कर रहा Everyone makes mistakes. So
درخواست کروں گا کہ آپ لیبر پارٹی کو پلیز سپورٹ کریں ویری کوئکلی. میں اس کی وجوہات بتاتا ہوں آپ کو. میں 45 سال سے پارٹی کا ممبر ہوں, لیکن اس دفعہ جو میں دیکھ رہا ہوں اپنی پارٹی کا مینیفیسٹو, یہ پہلی دفعہ اتنا انقلابی مینیفیسٹو لیبر پارٹی نے جاری کیا ہے. اس مینیفیسٹو کو اگر آپ غور سے پڑھیں تو اس میں ہم لوگوں کا ہی بینیفٹ اور فائدہ ہے. جو ٹیکسیشن کا مسئلہ ہے کچھ لوگ کہہ رہے ہیں, وہ تو 80,000 پاؤنڈ جو آمدن والے لوگ تھے ان کے اوپر جو ان کی آمدن ہوگی اسی کا لاگو ہوگا. ہمارے بڑے تھوڑے لوگ ہیں جو 80,000 سال تک مرتے ہیں سوائے چودہ مالک صاحب کے. لیکن سب سے جو امپورٹنٹ ایشو ہے ہمارے نزدیک وہ ہے نیشنل ہیلتھ سروس. نیشنل ہیلتھ سروس اس ملک میں ایک ایسا انسٹیٹیوشن ہے جو دنیا بھر میں کہیں بھی نظر نہیں آ رہا, اور اس سے جو بینیفٹ غریب عوام کو ملتے ہیں اور جو لوگ بیمار, اور ہمارے یہاں جو ہمارے لوگ ہیں ان میں بہت سی بیماری ہیں, بڑی کرونک بیماری قسم کی بیماری ہے, ڈائبٹیز ہے, اپنے کہتے ہیں کرونک ہارٹ ڈیزیز ہیں بہت سی. اگر چوری اگلے 5 سال قابض رہے اس ملک کی حکومت پر, دین واٹ ول ہیپن کہ دے ول پرائیویٹائز کیے اس کو, پرائیویٹائز ادارہ بنا کے نیشنل ہیلتھ سروس کو. وہی اصاب ہوگا جو امریکہ میں ہے کہ یا آپ کو انشورنس کرانے پڑے گی اپنی صحت کے بارے میں, یا آپ کو پیسے اپنی جیب سے دینے پڑے گی. علاج بہت مہنگا ہے اس ملک میں آپ کو پتہ ہے, اور جو ہم دوائیاں ہر روز کھاتے ہیں اگر اس کے پیسے دیں تو 1,000 پاؤنڈ سال کے یعنی ہمیں دینے پڑے. تو لیبر پارٹی اس میں نیشنل ہیلتھ سروس کی بنیاد رکھی. ہم آج بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی فنڈ نیشنل ہیلتھ سروس پراپرلی اور اس کی سروسز کو امپروو کرے, ویئر ایز ڈوری کہتے ہیں کہ نہیں یہ ہم نہیں کر سکتے. دوسری بات, میں ایک بوٹا بندہ اور جو پینشنرس کے لیے وہ سب کچھ کٹوتیاں کر رہے ہیں اپنے مینیفیسٹو کے 24 سال, اور خاص کر جو ہم لوگ کو 300 پاؤنڈ ونٹر فیول الاؤنس ملتا ہے اس کو بھی وہ بالکل اسکریپ کر رہے ہیں. یہ ساری چیزیں ہم نے دیکھ لی ہے کہ ہمارا فائدہ ہمارا بینیفٹ کہاں ہے, کس پارٹی نے ہمیں یعنی ہر طریقے سے ڈیفینڈ کر رہی ہے اور کرتی رہی ہے. جو ہم لوگ غریب طبقہ ہے مضبوط طبقہ ہے ہمارا ہمیشہ لیبر پارٹی نے ڈیفینڈ کیا اور وہ آج بھی بہت ہی اسٹرانگ طریقے سے کر رہی ہے. اگر جرمی کامن پاور میں آ گیا تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پورے برطانیہ کا جو معاشرہ اس کو ہم ٹرانسفارم کر رہی ہیں, وچ ول بی بیسڈ آن ایکوالٹی ایز ویل ایز. Why we do this? Sport Labour Party, irrespective of candidate hai pure Bradford ke baad itne shipre Bradford East South lo kaunt karne ke liye jahan jahan aapke rishtedar rehte hain unko bola hai ki Labour Party most important of age to come out to vote. Agar hum ye sochte rahe تو میرا کوئی بھی ہے چلو تھوڑا یار میں نہیں جاؤں ایسی کوئی بھی ووٹ نہیں دے گا. کم آؤ ٹو ووٹ آپ اس سال اس کو کہیں کہ وہ لیبر پارٹی کو کہیں. تھینک یو. بہت شکریہ جناب جی صاحب. اس کے بعد میں ضرور سے خطاب ملا تھا اپنے دوست کا جناب محترم ٹیکس لارڈ بل مظفر خانی صاحب سے کہ وہ ان تھینک سے میں اپنے خیالات کا اظہار کروں. تو کرتا ہے سب دوستوں کو ٹائم دیا جائے لیکن وقت کے نام میں جی رخصت نہیں ہے کہ سب کو میری انتقائے نگارش یہی ہے کہ تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں. مخصوص فتح ناظرات آج کی اس محفل کے روح رواں جناب راجا خالد صاحب, راجا سلیم اقبال صاحب, میرے اس شہر کے محض کش
دوستوں بھائیوں بزرگوں بہنوں آپ سب کو میرا سلام. وقت کی قلت کو مد نظر رکھتے ہوئے اکثر آپ نے مجھے سنا ہوگا عجیب صاحب کی طرح میں بھی 40 برس سے لیبر پارٹی کے ساتھ لیبر پارٹی کا ممبر چلا آ رہا ہوں اور 80 سے لے کر اس وقت تک کوئی بھی الیکشن ہوا ہو چاہے وہ جنرل الیکشن ہو چاہے وہ یورپین الیکشن ہو چاہے وہ کاؤنسل کا الیکشن ہو ہم نے ہمیشہ اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے. لیکن یہ الیکشن جو جنرل الیکشن ہے یہ کوئی عام جنرل الیکشن نہیں ہے. یہ الیکشن ایک ایسے موقع پر الیکشن ہو رہا ہے کہ جب برطانیہ یورپ سے باہر نکل رہا ہے. آپ کو شاید یاد نہیں ہوگا کہ جس جگہ پہ ہم کھڑے ہیں یہ منی کم ایک تاریخی جگہ ہے. آپ کو یاد نہیں ہوگا کہ 1893 میں لیبر پارٹی بیڈفورڈ میں بنی تھی کار ہارڈی جس سے لیبر پارٹی جنوری 1893 میں لیبر پارٹی کی بنیاد رکھی گئی تھی. وہ اس لیے ہوا تھا کہ منی گم مل میں 5,000 مزدور عورتوں اور بچوں نے اسٹرائک کی تھی. اس سے پہلے یہ ہوتا تھا کہ برطانیہ کے اندر 2 پارٹیاں ہوتی تھی, ٹوری پارٹی بڑے لوگوں کی پارٹی ہوتی تھی اور کچھ لوگ جو کلیپ جو ہیں وہ لبرل پارٹی ہوتی تھی اس وقت جو مزدوروں کو ریپرزینٹ کرتی تھی. لیکن لبرل پارٹی نے منی گم ان مزدوروں کو دھوکہ دیا تو وہاں کے مزدوروں نے منی گم کے مزدوروں نے یہ فیصلہ کیا کہ اب ہم اپنی یونین بنائیں گے ہم اپنی پارٹی بنائیں گے اور اقتدار کے معنوں تک ہم خود پہنچیں گے. اور وہ کار ریلی وہ آدمی ہے کہ جو 7 برس کی عمر میں بیکری کی دکان پہ کام کرنا اس نے شروع کیا تھا. اس کے گھر پہ اتنی برے حالت تھے کہ اس کے ماں باپ اس کو اسکول نہیں بھیج سکتے تھے. 10 سال کی عمر میں اس نے کول مائن میں جا کر کام شروع کرنا کر دیا. ایک دن وہ اسکول نہیں گیا. اس نے تعلیم جو حاصل کی وہ گھر سے حاصل کی. پھر جب یونین میں بڑا جوان ہوا تو اس نے نائٹ کلاسز جوائن کی. تو اس شخص نے برطانیہ کے اندر پہلا لیبر پارٹی کا وہ سوشلسٹ ایم پی ہاؤس آف کامن کا ممبر بنا 1896 میں جا کر. یہ وہ لوگ ہیں کہ جن لوگوں نے جدوجہد کی جس کا نتیجہ ہم آج جو ہمیں مراد مل رہی ہے. یاد رکھیے کہ 45 سے پہلے اس ملک کے اندر نہ کوئی سوشل سیکیورٹی تھی نہ کوئی ہیلتھ سروس تھی نہ کوئی فری ایجوکیشن تھی. یہ لیبر پارٹی کی حکومت نے اس وقت سب چیزوں کو یہ انٹروڈیوس کیا. آپ کو یاد ہوگا کہ 44 میں چرچل نے جنگ جیتی جرمنی نے سرنڈر کیا. اس نے بھی تھریزا مے کی طرح ارلی الیکشن کال کیا کہ میں تو جیت جاؤں گا میں تو برطانیہ قوم کا ہیرو ہوں کون ہے جو میرے خلاف مجھے ووٹ دے گا. لیکن لیبر پارٹی کے کلیمنٹ ہیتلی نے ایک ایسا منشور دیا کہ اس کے بعد برطانیہ کی حالت بدلی. انہوں نے کیا منشور دیا کہ ہم انشورنس جو ہے کنٹریبیوشن جو اس سے پہلے نہیں ہوتی تھی جو انہوں نے انٹروڈیوس کی. انہوں نے برٹش ریل کو جتنی پرائیویٹ ریلے تھی ان کو برٹش ریل میں کال مائن کو انہوں نے انڈسٹریلائز کیا اپنے گورنمنٹ کے. واٹر انڈسٹری کو حکومت کے قبضے میں سب چیزوں کو حکومت کے قبضے میں کیا. اور جس شخص نے میں اس کا بھی بتا دوں کہ جس شخص نے نیشنل ہیلتھ سروس کریٹ کی وہ بھی ایک مائنر کا بیٹا تھا. وہ بھی اس نے بھی فارملی کوئی ایجوکیشن نہیں لی ہوئی تھی. 48 میں اس شخص نے NHS کی بنیاد رکھی. اور یہ وہ انقلابی پروگرام ہے کہ جس وجہ سے آج برطانیہ کے اندر جو ہم جو جتنی مراتے ہیں ہم کر رہے ہیں. اور آج پھر ہم آخری بات میں کرتا ہوں آج ہم پھر اس دورائی پہ کھڑے ہیں کہ لیبر پارٹی کو پہلی دفعہ گار ہارڈی کے بعد جرمی کوبل کی شکل میں ایک ایسا لیڈر ملا ہے جو ورکروں کی بات کرتا ہے جو عام آدمیوں کی بات کرتا ہے جو بڑا نہیں ہے جو جو مارگریٹ تھیچر مارک ٹو جس طرح لیبر پارٹی کے بیش مار لیڈر آتے رہے ہیں. جرمی کوبل وہ آدمی ہے کہ جس آدمی جو عوام کی نمائندگی کرے گا غریب آدمی ہے. اور یاد رکھیے کہ یہ الیکشن جرمی کوبل کا الیکشن نہیں ہے یہ الیکشن شاہ کا الیکشن نہیں ہے یہ الیکشن عمران حسین کا الیکشن نہیں ہے یہ الیکشن ہم سب کا ہے. اس لیے کہ اگر ہم اگر اس دفعہ لیبر کامیاب رکھیے کہ اگر اس دفعہ
साल लेबर पार्टी नहीं जीती, अगर जर्मी कॉर्बिन वजीर आजम नहीं बना, तो अगली पूरे एक सदी बरतानिया की जो तर्ज हुकूमत होगी वो इस डगर पे चली जाएगी कि गरीब पिसना जाएगा, बड़े लोग सरमायादार लोग जो है वो मालदार होते जाएंगे और वो अब जो है गरीब लोग जो है वो गुरबों से बढ़ता चलता चला जाएगा। अब याद रखिए कि ब्रैंडफोर्ड या दूसरे शहरों की ऐसी हालत होगी कि अगर टोरी पार्टी इकदार में आ जाती है। इसलिए आपको 8 मई को ना शाह को, इमरान हुसैन को, जहां कहीं भी लेबर पार्टी का कोई कैंडिडेट खड़ा है, आपको उनको कामयाब करना है ताकि 8 मई के बाद 9 मई को जब भी कोबन प्राइम मिनिस्टर हो ताकि आज मैंने भी बहुत और पहले मैं दूसरी चुकी
की हैं, टोरी गवर्नमेंट ने हमारे क्या हिसाब कर दिए, हमारे हालात क्या कर दिए, एजुकेशन कट हो गई है, एनएचएस कट हो गई है, हमारे की जो वेटिंग लिस्ट है वो लंबी हो गई है, इतनी लंबी हो गई है, हमें प्राइवेट क्लिनिक में लोगों को भेजना पड़ता है क्योंकि उनका हमारे एनएचएस में वो गुंजाइश नहीं है क्योंकि हमारे इतने कट कट हैं। एजुकेशन में ब्रैडफोर्ड में अब मेरे यहाँ के कोई बहन भाई काउंसिल बैठे हुए हैं, ब्रैडफोर्ड की एजुकेशन सिर्फ एजुकेशन में अभी तक 44 करोड़ के कट आ रहे हैं, 44 बिलियन की सिर्फ एजुकेशन में कट आ रहे हैं, ठीक है, वो एनएचएस के अलावा है। और ये जो हमें एक करार दिया गया है कि हमें स्पेशल 5 मिलियन का जो 7 मिलियन का पिछले गवर्नमेंट ने उसमें पहले ही हम डेफिसिट में हैं, तो जब गवर्नमेंट हमें कहती है कि हमने आपको और पैसे देने हैं वो एक हाथ से लेते ज़्यादा हैं और दूसरे हाथ से वापस थोड़े देते हैं और हमें पैसे नहीं मिलते हमारे बच्चों के मुस्तकबिल Make no mistake. ये आप नहीं समझे कि टोरी गवर्नमेंट हमारे लिए है, टोरी गवर्नमेंट ने हमारे बुजुर्गों के लिए जो हेल्थ एंड सोशल केयर की बजट है वो बिल्कुल कट हो गई है, हमारी काउंसिल की बजट 100 मिलियन में कट हुई है। और जब हमारे पुलिस चीफ पे कहते हैं कि हमारी लेबर काउंसिल है और हमारे बिल जो हैं 2 हफ्तों में हो गए हैं, ये उनकी गलती नहीं है, गलती है गवर्नमेंट की कि गवर्नमेंट से फर्जी आती है, तो काउंसिलर आगे से क्या कर सकते हैं, उधर हिंच क्लिक क्या हमारी जो एग्जीक्यूटिव है काउंसिल में उनको अगर फंडिंग नहीं मिलेगी तो क्या कर सकते हैं। और 2020 तक जो बजट मिलता है वो भी चला जाएगा, वो भी नहीं रहेगा, अपॉइंटमेंट डॉक्टर की अब नहीं मिलती। आप ये सोच लें 5 और साल अगर टोरी गवर्नमेंट रही तो हमारे क्या हालात होंगे एनएचएस में। अमेरिका में आप देखें, मैं पिछले साल मोहम्मद फैज लखनऊ के साथ गई थी, तो वहाँ एडिक्शन ज़्यादा पता क्या है, गोलियों से है, गोलियों का एडिक्शन है, क्योंकि जो हमारे उनके एनएचएस नहीं है और जो ड्रग की कंपनी होती है ना वो जब ड्रग देते हैं तो ज़्यादा देते हैं क्योंकि उनके पैसे ड्रग से मिलते हैं। और उनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम एडिक्शन टू ड्रग मेडिकेशन, प्रिस्क्रिप्शन मेडिकेशन, ये अमेरिका की वाहिद प्रॉब्लम है, सबसे बड़ी व्हेन इट कम्स टू यू पीपल, इट्स द बिगेस्ट प्रॉब्लम दैट्स इन अमेरिका। हम भी उसी तरह हो जाएंगे, हमारे भी हालात उसी तरह हो जाएंगे अगर हमने ये मौका और ये जो मैनिफेस्टो है उसको अपनाया नहीं और लेबर को गवर्नमेंट में रिटर्न नहीं किया, ठीक है। हमारी मैनिफेस्टो देखें, हमारी मैनिफेस्टो में अगर हम हाल ही में इसी हफ्ते मेरे ग्रुप को मिलने गई थी ऑलरटन में जहाँ औरतें बैठी थी, तो एक औरत को कहा था कि हमने बेनिफिट आपके कट कर देने हैं तो आप जाएँ काम करें, तो उसको कहा उसको प्रिंट आउट दिया गया था और प्रिंट आउट में लिखा गया था कि उसको इतने पैसे जब काम करेगी तनख्वाह मिलेगी, उसकी बच्ची भी है, बुजुर्गों का ख्याल भी रखती है, लुकाफ्टर भी रखती है, कैरियर भी है, जब आप काम करेंगी तो आपका आखिर में जब खर्चे के बाद कितने बचेंगे पैसे, 500, वो उसमें वो हाले उसकी बच्ची के स्कूल डिनर की फीस है, वो 500 रह गए थे उसके लिए, 500 पर कितना ज़्यादा होता है अगर जब उसका घर का सौदा नहीं खरीद खरीदना, उसमें सिर्फ बेनिफिट्स में उसकी रेंट काउंसिल टैक्स हर चीज़ है, ये हालात होते हैं हमारे मुल्क में, ये हमारे लोगों के हालात होते हैं। बेनिफिट सैंक्शन जो है हमारे जो फिक्स असेसमेंट है जो यूनिवर्सल क्रेडिट है वो उन लोगों पर असर करती है जिनको ज़्यादा जरूरत है, जिनको ज़्यादा बीमारियाँ हैं, चाहे वो दिमागी में बीमारी हो, मेंटल हेल्थ के हालात से, चाहे वो फिजिकल बीमारी हो, ये हमारे हकीकत है, ये हमारी आज हकीकत है, क्योंकि 7 साल की थोड़ी गवर्नमेंट में हमारी का कुछ नहीं रहा। मगर इसी गवर्नमेंट में जब हमारी पार्टी को कहते हैं कि आप बोरो करेंगे, इस गवर्नमेंट ने ज़्यादा कर्जा लिया है लेबर पार्टी से बिल्कुल बराबर, इन एनी लेबर वी हैव टू द टोरी पार्टी हैव बोरोड मोस्टली इन दीस लास्ट 10 इयर्स द लेबर पार्टी एवर हैड। मगर जब वो कर्जा लेते हैं तो वो टैक्स रिलीफ के लिए लेते हैं, ताकि जो जिनको ज़्यादा पैसे हैं उनको और टैक्स रिलीफ मिले, वो हमारे गरीबों के लिए नहीं होते। इट्स नॉट फॉर सर्विसेज, इट्स नॉट फॉर इन्वेस्टमेंट इन एनएचएस,
it's not for investment education, it's actually those who are earning so much. So what Tory party ke school unke school yehi hai ke amiron ko ameer kiya jaye aur gareebon ko gareeb kiya jaye. Aur hamari community Bradford jaisi community ko hamare liye zyada investment hai, hamare liye interest hai, hamare bachchon ka future kya hai. Aur hum kehte hain Jeremy Corbyn ne saaf saaf kaha ki Jeremy Corbyn ne aakar yahan historically bhi yahan paida hui thi Labour party aur yahan aakar unhone manifesto launch kiya. So hamare liye फख्र की बात है. जब जैमी यहाँ आए थे पिछले हफ्ते तो उनके लिए कोई प्रोटेस्ट नहीं थी. उनके लिए जो 22 लोग खड़े हुए थे वो इसलिए खड़े हुए थे कि उनको इतनी खुशी थी और ये उम्मीद थी, उस उम्मीद पर खड़े थे कि ये हमारे मुल्क को बदलाएंगे, ये हमारे लोगों के लिए कुछ न कुछ करेंगे. मगर जब टेरेसा मे आई थी हैलिफैक्स में और उसने अपना मैनिफेस्टो लॉन्च किया था तो वहाँ पिकेट्स थी, वहाँ गरीब लोग मजदूर लोग बाहर खड़े टिकट कर रहे थे कि तुम्हारी गवर्नमेंट में हमारे ये हालात नहीं है. ये फर्क है टोरी और लेबर पार्टी में. अगर आप काम करेंगे, लेबर पार्टी टोरी पार्टी ने कहा था हमने 9 pounds an hour वेज कर दे दिया, उन्होंने अब वो डाउनग्रेड कर दिया 1 pound 20 के लिए. और हम कहते हैं नहीं, हमने 10 pounds करना है. हम जीरो कॉन्ट्रैक्ट को हमने बॉलिश कर देना, जो मजदूरों के हकूक थे जो इतने सालों से हम लड़ लड़ के जो हमें मिले थे वो बिल्कुल रिवर्स कर रहे हैं टोरी पार्टी. यू कैन नॉट मेक मिस्टेक ऑफ व्हाट द टोरी गवर्नमेंट इज डूइंग टू आवर कंट्री. यू कैन नॉट टेक फॉर ग्रांटेड योर वोट ऑन द 8th ऑफ जून. यू मस्ट, ये जो वोट है ये एक अमानत है, ये आपका हक है. उस अमानत में क्या रखना कर सकते, ये जो वोट है आपको जब जो इस मुल्क ने हक दिया है, ये हमारा कानून है, ये हमारा फर्ज है, हमारा बिल्कुल हक है कि उसको इस्तेमाल किया जाए. बाकी रह गई जो मेरी अपनी रिपोर्ट. देखें मैं नई सियासत में आई थी, मेरी मुझे गलतियाँ भी हुई होंगी, मैं नहीं कहती मैंने सब कुछ ठीक किया और इसके लिए मैं माफ़ी भी मांगती हूँ. अगर किसी को मैंने अगर मैं नहीं मिली तो मैं माफ़ी मांगती हूँ. बस मैं अगर अपनों से नहीं करूँगी तो आप अगर मैं यहाँ आपके खड़ी होकर ये नहीं कह सकती तो मैं आपके लिए फैमिली नहीं बन सकती, ठीक है ना. तो बात यह है कि हमारे दफ्तर में ना दफ्तर 5 दिन खुला रहता है, 3 surgeries हर हफ्ते की हमारी होती हैं. एक में खुद होती हूँ, दो हमारे ओपन सर्जरी होती है. हजारों केस हमने खोले हैं. जो 1 साल के केस थे वो सिस्टम नहीं था और जो दूसरे 1 साल के थे सिस्टम पर 2000 से तो भी 4000 के केस हमने लड़े हैं जो मेरी दफ्तर ने किए हैं. इसके अलावा पार्लियामेंट मैंने आपके लिए क्या किया, लेकिन वो होम अफेयर सेलेक्ट कमेटी के मेम्बर थी. हमारे मुल्क में 2 challenges हैं इस वक्त हमारे लिए पेश है, एक है इकॉनमी और एक हमारे लिए है मुसलमानों के लिए टेररिज्म और इस्लामोफोबिया. इस्लामोफोबिया की और पार्टी पार्लियामेंट्री ग्रुप की मैं जॉइंट चेयरपर्सन हूँ और इंटीग्रेशन की भी मैं वाइस चेयर हूँ जो के साथ. और फोर्थ है सेलेक्ट कमेटी जो है वो एक इलेक्टेड पोजिशन है. सो नॉट एक्ट वी एफ ई ओबीज एन इंडिपेंडेंट विल डेफिनेटली नॉट बी और एनी सेलेक्ट कमेटी, चाहे एजुकेशन हो, चाहे हेल्थ हो, चाहे होम अफेयर. और मेरी जिम्मेदारी थी कि होम सेक्रेटरी को उसको अकाउंटेबल रखना. वो इमिग्रेशन के मिनिस्टर मेरे सामने पेश आते हैं, पुलिसिंग के मिनिस्टर मेरे सामने पेश आते हैं, जो होम ऑफिस के हर मिनिस्टर हैं हमारे साथ सामने पेश आते हैं तो हम उनसे पूछ सकते हैं. जब आप चेंबर में देखते हैं प्राइम मिनिस्टर क्वेश्चन में तो आप टेरेसा मे से बात करेंगे, सवाल पूछेंगे तो ज़रूरी नहीं है कि वो सवाल का जवाब दें, वो वहाँ ज़रूरी नहीं है, चेंबर में बहस लगती है. मगर होम अफेयर सेलेक्ट कमेटी में उनको जवाब देना पड़ता है, जब हम सवाल पूछते हैं तो उन्हें जवाब देना पड़ता है. और इस लिहाज से सिर्फ मुसलमानों के जो इश्यूज मैंने लिए हैं वो हम प्रिपेयर कर रहे हैं, जो व्हाट्सएप पे भेजेंगे तो मैं आपको बताती हूँ. शारिया काउंसिल्स के लिए मैं बाहर थी MP जिन्होंने कहा था कि हमारे शारिया काउंसिल हमारे लिए मुसलमानों की ज़रूरत है. बेशक वो ठीक नहीं है, बेशक वो फिर शायद नहीं होंगे. शारिया काउंसिल की बोर्ड खुद ये कह रही थी तो मैंने कहा था कि हमें इनको सपोर्ट करना चाहिए. उसकी वजह से मेरी मुख्तलिफ इदारों से जो सेकुलरिस्ट हैं, जो नॉन बिलीवर हैं, उन्होंने मुझे उन्होंने मुझे कंप्लेंट्स की थी. मैंने इतनी आई गॉट लेबल्ड दिस इज एमपी, आई गॉट लेबल्ड लॉट्स ऑफ थिंग्स. हेनरी जैक्सन सोसाइटी वो एक बिल्कुल इस्लामोफोबिक
पर्सनली, मैं वाहिद मेंबर पार्लियामेंट हूँ जो उन्होंने उनको चैलेंज किया है. विलियम फाउंडेशन, उनको भी मैंने चैलेंज किया, वो मैं फैसला कमेटी के सामने पेश किया, उनको मैंने चैलेंज किया. और दूसरी जो है इंस्पायर, उनको भी मैंने चैलेंज किया है. देखें, इन सबको मैंने चैलेंज किया है क्योंकि दे डू नॉट सपोर्ट मुस्लिम एंड दे हैव इस्लामोफोबिक रेटरिक. They pander to some of the issues that face Muslims, and they will have narratives which absolutely promote Islamophobia, as far as I'm concerned. And that is not acceptable to me. अगर मेरी बेटी ने ये फैसला किया है कि मैं हिजाब पहन पहनूंगी, तो उसको 85% जो है उसको कम चांस है तो उसको नौकरी मिले, ठीक है ना. तो ये हमारा रियलिटी है और इसको भी हमने अब हम इसी तरह चेंज कर सकते हैं कि गवर्नमेंट के स्ट्रक्चर में चैलेंज करें और अपने आप को आगे करें, ताकि हम बता सकते हैं कि हम मुसलमान कोई गैर चीज़ नहीं है, हमारा इस्लाम बुरा नहीं है. हम सबको एक ही ब्रश में ना तानिश करें, क्योंकि हमारी कम्युनिटीज हैं, वी आर पार्ट ऑफ ब्रिटेन. यस वी आर मुस्लिम, बट वी प्ले अ वाइटल रोल इन दिस कंट्री. वी कॉन्ट्रीब्यूट माई दिस कॉन्स्टिट्यूंसी इज नॉट a Muslim constituency. It is far and wide. We have humanists, we have people of belief, we have people of non-belief, we have white, black, Pakistanis, Indian, all of them. And we as Muslims are engaging of all those people. And that is the message that we need to take across. But we must challenge this government because of the Islamophobic underbelly that is present in the Tory party. And that is a fact. And that is what we must do. If we look at education, कल शाम 6 बजे मेरी एजुकेशन की वीडियो रिलीज हो रही है. आज शाम को हमारी जर्मी कॉर्बिन ने मुझे कहा है कि जर्मी कॉर्बिन ने जो कहा है हमारे लिए रैली की कॉल है, वो हम आज शाम को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे. कल हमारी डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी एजुकेशन की. और इस हफ्ते में हमारे जो हेल्थ में मैंने जो डिबेटिंग की हैं, पुलिस फंडिंग के लिए, NHS के लिए, वो सब डिस्ट्रीब्यूट होंगी. और आप देख लेना, अगर आपका आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं है तो आप इब्राहिम से मिलें, उनको नंबर दें और ऑल वीक यू विल गेट स्निपेट ऑफ व्हाट आई डोंट इन पार्लियामेंट. बस बाकी मेरे फेसबुक पर जितने भी लिंक हैं, मैंने लिए आपके बाद कहाँ पहुँचाई है, पार्लियामेंट में क्या किया क्या नहीं किया. होम अफेयर सेलेक्ट कमेटी को मैं वाहिद बंदा हूँ जिसने MP हूँ जिसने होम अफेयर सेलेक्ट कमेटी को पहली दफा हिस्ट्री में ब्रैडफोर्ड ले जाए, ताकि हमारे नौजवानों की आवाज़ डायरेक्ट वो सुन सकें कि जो प्रिवेंट स्ट्रैटेजी है हमारे मुसलमानों को कैसे डीमोनाइज करती है, हमारे नौजवानों पर क्या असर करता है कॉलेजों में स्कूल में. होम पैसा की ब्रैडफोर्ड आई थी, ठीक है. इमिग्रेशन के मिनिस्टर में जो मैंने डायरेक्ट चैलेंज किया था, जो हमारे 18,600 की हमारी जो पोजिशन है उसके बारे में मैंने चैलेंज किया था, वो भी रिकॉर्ड पर है, वो भी फेसबुक पर सब वीडियो वगैरह हैं. बाकी हैंड पार्क में अगर कोई जाना चाहे तो बेशक देखें. लेकिन बात आखिर में ये है कि ब्रैडफोर्ड में आपके एक साफ साफ चॉइस है, या टोरी पार्टी है या लेबर पार्टी है. इंडिपेंडेंट को एक दफ़ा हमारी ब्रैडफोर्ड वेस्ट एक दफ़ा सफ़र कर चुकी है, हमारे लिए वो अच्छी नहीं है, वो सफरिंग बिल्कुल ठीक नहीं है. पहले भी हमने ये किया था एक दफ़ा 2012 में, और हमें हमारे लिए ये एक मुकाबला नहीं है. हमारा मुकाबला है टोरी पार्टी से, हमारा मुकाबला है लेबर पार्टी के लिए. लेबर पार्टी की उम्मीदवार मैं हूँ, लेबर पार्टी के लिए मैं खड़ी हूँ, और मैं ही यहाँ से इंशाल्लाह आप कामयाब करके मुझे वापस करूँगी. बाकी अगर कोई सवाल हो तो आप बेशक.
So here we are for a very special meeting now. The people are going to start to eat. And this is a campaign. This is a campaign to push the voice forward of Nasha, who is standing as a Labour candidate in Radford West. So if any of you have got any questions, I'm sure you can post them on to us. We will be sharing this streaming on different sites. So please pass the word on. Inshallah, I'll just see you very soon. Another political programme from Chinasadiq. Assalamu alaikum.